मैं तुहानू फजल छोटे छोटे नबी पाक दे ना थोड़े थोड़े फजल सुनाई जावा। हिजरत दी रात ते मक्कियों टुर पे दो राही, सुभान अल्लाह। ये महीना है हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु दे विसाले पाक दा। जनाब नईम साहब ने हजूर सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला दी बारगाह हाजरी लगवाई, मैं भी लगवा ला क्योंकि मेरे ते मुर्शिद ने ना मैं नक्शबंदी को जद दी ना तो मैं अपने मुर्शिद का जिक्र भी करना है। मक्कियों टुर पे दो राही, एक सिद्दीक ते दूसरा रब दा माही। याद है ना हिजरत दी रात मेरे नबी फरमा अली तो मेरे बिस्तर ते सो जा ते सिद्दीक तो मेरे नाल चल। मौला अली अर्ज की जी मैं बिस्तर ते सोवांगा ते तुसी किथे सोवोगे? फरमाया मैं गारे च जाके सिद्दीक दी गोदी च सोवांगा। मौला अली ने हुजूर फरमाया अली मेरे बिस्तर ते सोवे ते इंज करके सोवे। जदो रात नु करवट बदले ना ते इस तरह करके बदले। सुभान अल्लाह। जदो रात नु कंबल ओढ़े ते इस तरह करके ओढ़ी। मौला अली अगू कर जी यार जी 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 ठीक है यार सुनो जी ठीक। जदो हुजूर फरमा लिया ते मौला अली कहंदे ने जी इनिया तलकीना पे कर दियो ते मैं कोई पहली बारी सौन लगा। सुभान अल्लाह। मुस्कुरा के मेरे नबी फरमाया अगे अपने बिस्तर से सोना है, अज नबी दे बिस्तर से सोना है। पर काफिर नगियां तलवारां लै खलोते ने ओ मेरे बिस्तर वाली पे वेखदे ने सोवें इंज के सुत्ता अली होवे ते दिसदा नबी होवे। मौला अली ने बिस्तर से थपकी दे के फरमाया आओ वे ओ नुक्कर दे अंदर गठड़ी विच ना काफिरां दीआं अमानतां पईआं ने ते इस वेले दे के ते मदीने आ जाई। ਤੁਸੀਂ ਜੁਮਲਾ ਸਮਝੇ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਸਮਝਾ ਕੇ ਜਾਵਾਂ। ਵੇਖੋ ਕਿ ਫਰਮਾਇਆ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਮਾਨਤਾ ਦੇ ਕੇ ਤੇ ਕੱਲ ਮਦੀਨੇ ਉਂਝ ਆ ਜਾਈਂ। ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ। ਉਸ ਵੇਲੇ ਮੱਕੇ ਚ ਸਿਰਫ ਤਿੰਨ ਮੁਸਲਮਾਨ ਸਨ, ਬਾਕੀ ਸਾਰੇ ਚਲੇ ਗਏ। ਇੱਕ ਹਜ਼ਰਤ ਸੈਯਦਨਾ ਅਬੂ ਬਕਰ ਸਿੱਦੀਕ, ਇੱਕ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਤੇ ਇੱਕ ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ। ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ। ਤੇ ਜੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਤਿੰਨ ਤੇ ਇਹ ਤੇ ਤਿੰਨੋਂ ਇਕੱਠੇ ਹਿਜਰਤ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਤਿਆਰ ਹੋ ਰਹੇ ਤੇ ਅਮਾਨਤਾਂ ਕਿਹਦੀਆਂ ਸਨ? ਕਾਫਰਾਂ ਦੀਆਂ। ਤੇ ਫਿਰ ਤੇਰੀ ਅਮਾਨਤਦਾਰੀ ਤੋਂ ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਨਾ ਜਾਵਾਂ, ਮਾਰਨ ਵੀ ਉਸੇ ਨਬੀ ਨੂੰ ਆਏ ਨੇ ਤੇ ਅਮਾਨਤਾਂ ਵੀ ਉਹਦੇ ਜਾਰੀ ਰੱਖੀਆਂ। ਕੈਸਾ ਅਮਾਨਤਦਾਰ ਹੈ ਮੇਰਾ ਨਬੀ, ਆਖਿਆ ਦੁਸ਼ਮਣੀ ਆਪਣੀ ਜਗ੍ਹਾ ਹੈ ਤੇ ਅਮਾਨਤਦਾਰ ਨਾ, ਤੇਰੀ ਅਮਾਨਤਦਾਰੀ ਤੋਂ ਸਦਕੇ ਮੇਰਿਆ ਮਾਹੀਆ। ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਆਕਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਤਾਜਦਾਰੇ ਵਲਾਇਤ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਨੂੰ ਬਿਸਤਰ ਤੇ ਲਟਾ ਕੇ ਜਦੋਂ ਨਿਕਲੇ ਨਾ ਤੇ ਆ ਮੇਰੇ ਵੱਲ ਵੇਖਿਆ ਜੇ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖੋਲਿਆ ਨਾ ਤੇ ਅਬੂ ਬਕਰ ਸਿੱਦੀਕ ਬਾਹਰ ਗਲੀ 'ਚ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾ ਬਾਹਰ ਚੌਖਟ ਨਾਲ ਚੁਗਾਠ ਦੇ ਨਾਲ ਇਸਰਾ ਟੇਕ ਲਗਾ ਕੇ ਤੇ ਇਸਰਾ ਬੈਠੇ। ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ। ਤੁਸੀਂ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਘਰ ਜਾ ਕੇ ਬੋਲਣੀ ਬੈਠੇ। ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ। ਗੱਠੜੀ ਰੱਖੀ ਤੇ ਇਸਰਾ ਟੇਕ ਲਗਾ ਕੇ ਇਸਰਾ ਨਬੀ ਪਾਕ ਕੰਧੇ ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖ ਕੇ ਫਰਮਾਨ ਲਗੇ ਅਬੂ ਬਕਰ ਸਿੱਦੀਕ ਅਕਬਰ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਸੁਣੀ ਉੱਠ ਕੇ ਖੜੇ ਹੋ ਗਏ ਇਸਰਾ ਹੱਥ ਜੋੜੇ ਜੀ ਕਮਲੀ ਵਾਲਿਆ ਫਰਮਾਇਆ ਇੱਥੇ ਕੀ ਪੇ ਕਰਦੇ ਹੋ? ਹੁਣ ਜੁਮਲਾ ਸੁਣਿਆ ਜੀ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ ਯਾਰ ਸੁਣ ਲੈ ਇੱਕ ਦਿਨ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਸੀ ਸਾਰੇ ਮਦੀਨੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਜਾਵਣ ਦਿਓ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਫਰਮਾਇਆ ਸੀ ਤੂੰ ਰੁਕ ਜਾ ਤੈਨੂੰ ਹੋ ਸਕਦਾ ਰੱਬ ਕੋਈ ਚੰਗਾ ਜਿਹਾ ਸਾਥੀ ਦੇ ਦੇਵੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਤੁਰ ਜਾਵੀਂ। ਤੇ ਕਮਲੀ ਵਾਲਿਆ ਮੈਨੂੰ ਖਿਆਲ ਆਇਆ 4 ਮਹੀਨੇ ਪਹਿਲੇ ਤੁਸੀਂ ਫਰਮਾਇਆ ਸੀ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਖਿਆਲ ਆਇਆ ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਨਾਲ ਸੋਹਣਾ ਸਾਥੀ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਨਾ ਹੋ ਸਕਦਾ ਤੇ ਮੈਂ ਕਮਲੀ ਵਾਲਿਆ ਉਹ ਦਿਨ ਗਿਆ ਤੇ ਅੱਜ ਆਇਆ ਗੱਠੜੀ ਬਣਾ ਕੇ ਉਸੇ ਦਿਨ ਦੀ ਰੱਖੀ ਤੇ ਸੋਹਣਿਆ ਮੈਨੂੰ ਖਿਆਲ ਆਇਆ ਕਿਧਰੇ ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਬੁਲਾਉਣ ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਧਰੇ ਗੈਰ ਹਾਜ਼ਰ ਹੀ ਨਾ ਹਾਂ ਉਹ ਦਿਨ ਗਿਆ ਅੱਜ ਦੀ ਰਾਤ ਆਈ ਇੱਕ ਰਾਤ ਵੀ ਆਪਣੇ ਘਰ ਨਹੀਂ ਗੁਜ਼ਾਰੀ ਸਾਰੀਆਂ ਤੇਰੇ ਬੂਹੇ ਅੱਗੇ ਬਹਿ ਕੇ ਗੁਜ਼ਾਰੀ ਤੇਰੇ ਇਸ਼ਕ ਰਸੂਲ ਤੋਂ ਸਦਕੇ ਜਾਵਾਂ ਮੈਂ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੀ ਰਾਤ ਆਈ ਤੇਰੇ ਬੂਹੇ ਅੱਗੇ ਬਹਿ ਕੇ ਗੁਜ਼ਾਰ ਦਿੱਤੀ ਨਾ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਫਰਮਾ ਚੱਲ ਸਿੱਦੀਕ ਚਲੀਏ ਮਦੀਨੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਉਹਨੇ ਕਿਵੇਂ ਗਏ ਕਿਵੇਂ ਆਏ ਤੇ ਬੜੀ ਲੰਬੀ ਦਾਸਤਾਨ ਹੈ ਕਦੇ ਆਇਆ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਹਿਜਰਤ ਮਦੀਨਾ ਦਾ ਦਿਆ ਜੋ ਮੌਜੂ ਫਿਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਣਾਵਾਂਗਾ ਹਿਜਰਤ ਕਿਵੇਂ ਹੋਈ ਬਸ ਸਰਕਾਰ ਸਿੱਦੀਕੀ ਅਕਬਰ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਯਾਦ ਹੈ ਉਮਾਰੀ ਸੌਰੇ ਚ ਗਏ 3 ਦਿਨ ਤੇ 3 ਰਾਤਾਂ ਸਿੱਦੀਕੀ ਅਕਬਰ ਨੇ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੂੰ ਗੋਚ ਲਟਾ ਕੇ ਵੇਖਿਆ ਅੱਜ ਮੇਰੇ ਲੋਕ ਰੇਲ ਚ ਰੱਖ ਕੇ ਕੁਰਾਨ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਸਿੱਦੀਕ ਨੇ ਗਾਰ ਚ ਗੋਦੀ ਦੀ ਬਣਾ ਲਈ ਰੇਲ ਵਿੱਚ ਰੱਖ ਲਿਆ ਕੁਰਾਨ ਵਾਲਾ ਤੇ ਇੰਜ ਨਾ ਤਿੰਨ ਦਿਨ ਤੇ 3 ਰਾਤਾਂ ਯਾਦ ਦਾ ਮੁੱਖ ਵੇਖ ਕੇ ਕਹਿੰਦੇ ਰੇ ਅੱਜ ਰੱਜ ਰੱਜ ਵੇਖੋ ਅੱਖੀਓ ਨੀ ਅੱਜ ਰੱਜ ਰੱਜ ਵੇਖੋ ਅੱਖੀਓ ਅੱਜ ਰੱਜ ਰੱਜ ਵੇਖੋ ਅੱਖੀਓ ਅੱਖੀਓ ਨੀ ਮੁੜ ਆਉਣਾ
जाना किस्मत दा। अच्छा हुण गार चो निकले ते रस्ते च ना अचानक हुजूर नूं भुख लग गई। फरमा अबू बकर थैले च वेखो कुछ खावण लई है क्योंकि खजूरां सत्तू सत्तू नाल लै के टुरे सरस कीती गल सुनन उते खतम हो गई ते खावण लई ते कुछ नहीं। उंज ओ गुल्ली नजर आ रही थी इजाजत होए ते कुछ खावण लई लैके आवां। फरमा चल तुम्हें यार इकट्ठे चलते हैं। दरवाजा खटकाया माई बडेरी बाहर आई ताजदारे सारा कद फरमान लगे माई जी असीं मक्के दे मुसाफिर हाँ मदीने दे रहन वाले हाँ ते मदीने वल जा रहे हाँ हिजरत कर रहे हाँ भुख लगी कुछ खावन नूं मिल जाए। ये मदीने वाले दी किसे मेहमान नवाजी विख नहीं होवे रब करे नसीबा विच। ये अहमद मेरे नाल तुहाडे पिंड दा मदीना तैयबा दीआं गलियां चों फिरदा रहा। पुछो उन्हां कोलों जिहड़े मदीना तैयबा रमज़ान शरीफ गुजार के आए ने वो जिन्हां रमज़ान शरीफ के अंदर विख नहीं होवे ना मदीने वाले दी मेहमान नवाजी रब नसीबा च करे ते एक रोज़ा मुहम्मद दी मस्जिद नबी च अवतार करके आवे। और लखां लोग एक वेले च बह के जो अवतारी कर देना ते बंदे नूं ख्याल इह आंदा वाह ओए मदीने वालियो ओ 1500 साल बाद नबी दे परौणियां नाल इन्ना प्यार कर दे तुसां नबी नाल किन्ना को प्यार कीता होवेगा। जदों सरकार आए होणगे तुसां किन्नियां को कदरां कीतियां होवेगा। सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे नाल सैयद अबू बकर सिद्दीक कह लगे माई जी भुख लगी कोई खावण नूं मिल जाए ते माई दी अखां च मोटे मोटे अथरू ते रो के आसमान वल वेख्या ते माई कहण लगी जी एडा गरीब ना ना कदे बना दो ते एडे सोहणे परौणे मैं कदे खाली ना जाण दे। माई हाथ जोड़ के कहने लगी मैंने माफ करे जे मैं बड़ी गरीब हाँ जी मेरे घर खावा भी कुछ नहीं। ताजदारी सदाकत फरमान लगे माई जी रोवो ना ते असीं टुर जांदे आ। सरकार फरमान लगे अबू बकर यार जाना क्यों। हजूर माई कहती घर खावन लई कुछ नहीं। सरकार फरमान लगे माई कहती घर खावन लई कुछ नहीं पर ओ मैनू वेड़े च एक बकरी पई नजर आंदी है। जो मेरे नबी इन्ना फरमाया ना ते माई हुण हजूर डायरैक्ट हजूर नाल डायरैक्ट गली पै गई। कहन लगे जी ये बकरी दुध कोई नहीं देंदी ये बड़ी वडेरी हो गई है जी ये इज्जड़ दे नाल जांदी जे उठ सकदी मेरा इज्जड़ चढ़न वास्ते गया मेरा खावा चारण गया बकरियां इत्थे उठदी नहीं वडेरी हो गई इत्थे बैठी रहंदी इतनी दुध नहीं देंदी। सुभान अल्लाह नबी करीम ने फरमाया बकरी तो दुध नहीं देंदी पर माई जे तू इजाजत देवें ते असीं दुध चो लईए। मेरे करीम ने इन्ना फरमाया ते माई कखां दी कुली दे दरवाजे चो नाले हट रही ते नाले अपने लबां च पई आखे चोया जांदा आपे ही चोलो आख्या भी दुध नहीं देंदी फिर कहंदे ने चोले। बड़े सियाने ने पहले तकरीर मर्जी दी करा लेंदे ने फिर फरमाइशां शुरू कर देंदे ने उन्हां भी सुनाओ ते आ भी सुनाओ। मैं आख्या भी मैं हाफिज़ा बा जाना हुण मेरे कोल वेला होया ते सुनावांगा वरना वादा कोई ना भाई मैं जो शुरू कीता मैं ते सुना दवां। चोया जांदा जे ते चोलो इधर मेरी सरकार हटे ना ते उधर बकरी गोडे च सिर दे के बैठी तो होरे कदों दी बैठी। पर जदों मेरे सरकार दरवाजे च खलोए ना ते बकरी सांस ते सांस च हवा ते हवा च नबूवत दी खुशबू गई ना ते बकरी सिर चुक के कहंदी किधरे ओ इक नहीं आ गया मेरे नबी बकरी नूं ना इशारा कीता तुहानू याद है बकरी जदों बोलदी है ते मैं करदी है ना। जब हजूर बकरी ने इशारा किया तो बकरी हजूर वाल वेख के कहती है जी मैं फरमाया हाँ तू। बकरी कहन लगी वे सोने मैं फरमाया हाँ तू। तीसरी बार इशारा किया बकरी कहन लगी Yeah।
ओ जी ते मेरा दिल वर सोना मेरे नबी इशारा कीता ते बकरी जड़ी कदे उठी नहीं अज उठ के दौड़ पई बकरी सरकार दे आके कदमा ते बोसा दिता ते मेरे नबी ने अपने यदुल्ला वाले हाथ बकरी दे खेरी ते फेरे ओदे थना ते फेरे फैसला बादी ओदे हाथ रब अपने हाथ आखे ओ भी काफिर जेड़ा वख आखे हाथ लगे ना मेरे नबी दे ते बकरी दे थाना कितना दूध भर गया कि अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला फरमांदे ने मैं वेख्या कि बकरी दियां पिछलियां लत्तां आप ही खुल गईयां ए ज़िम्मेदार लोग समझ गए मेरी गल कि जब बकरी दे या किसी भैंस दे या किसी गाय दे वाने दे अंदर दूध ज्यादा हो जाए तो उसकी पिछलियां लत्तां खुल जांदी है इतना दूध भर गया कि लत्तां खुल गईयां ताजदारे सदाकत वेख के फरमांदे ने माई जी जरा पांडा ले आया हूँ माई नाले कखां की कुली च बर्तन लैन जावे ते नाले लबां च पई बुड़बुड़ावे ते पई आखे आख्या भी ये दुध नहीं देंदी फिर कहंदे ने पांडा लैके आ ते माई नूं ख्याल आया दे भी लिया ते किन्ना कु देवेगी माई ना एक प्लेट लैके आई एक थाली एक कटोरी लैके आई नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने प्लेट रख के बकरी का दुध दुहया ना ते प्लेट भर गई अबू बकर सिद्दीक फरमांदे ने माई जी बर्तन होर ले आया जे हुण माई डोल लैके आई वह भी भर गया हुण माई देग ची लैके आई वह भी भर गई हुण माई बर्तन लिया दी जावे ते हुजूर भर दे जा रहे माई लिया दी जावे अज माई दे बर्तन मुक गए ते बकरी चो दुध ना मुके फजल आया ना घर उतो आवाज आई तेनू बना के फजल भेजा जिधरों लंघदा जावेगा फजल कर ते कोई एक की बकरी नहीं जिदे ते इंज दा फजल हजरत खुबाब नबी पाक दे साहबी चले किसे सफर ते बीवी नूं कहण लगे कि मैं चलिया सफर ते घर विच किसे नूं दुध चोण दी जाच नहीं ते इंज करी जदों दुध धोवण दा वेला आवे ना ते बेटी नूं भेजी बकरी दे के ते डोल दे के नबी पाक दी बारगाह च सरकार दुध धो देणगे बकरी बच्ची पहले दिन डोल लैके गई ना ते नबी पाक ने फरमाया बेटी कल दो डोल लैके आवे अगले दिन दो डोल भर गए बच्ची तीसरे दिन अमल लगी दूर फरमा तीन डोल लैके आवी तीन लै गए और तीन भर गए चौथे दिन दूर फरमा चार लैके आवी चार पंजवें दिन हजरत खुबाब आप आ गए जो आप बैठ के बकरी का दुध चोवन लगे तो अद्धा डोल भी ना भरिया तुहानू पता ही बकरी किन्ना कु भी दुध दे लैंदी अद्धा डोल भी ना भरिया हुण बीवी ना गोरियां पा के ते कोल खलो के वेखी जाए साडी बकरी खराब कर दी जे फरमा क्यों ते बीवी कहन लगी कल हजूर ने चार डोल भर के बेजने तुहाडे कोल अद्धा भी नहीं भरदा हुण सहाबी का जुमला सुनो तो तड़प जाओगे सारी जिंदगी वास्ते इंज करके ना अपने हाथ बीवी के सामने करके फरमा लगे चली हो गई है मेरे हाथ कोई नबी दे था वर्गे सहाबी का अकीदा वे फरमाया मेरे हाथ कोई नबी दे था वर्गे वो फजल है ना वो फजल है कमली वाला गिरामी कादर रसूल अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जदों बकरी का दुध दोया तो यह नहीं कि सिर्फ उस दिन ही इन्ना दुध दिता नहीं नहीं हदीसे पाक दे शारहीन फरमाते ने कि हजरत अबू बकर सिद्दीक हजरत उमर फारूक उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला दे दौर तक तकरीबन कमोबेश 24-25 साल वो बकरी रोजाना दो टाइम उन्ना ही दुध देती सी जदों अरब के अंदर कैद पै गया तो लोगों नूं खावण नूं लुकमा नहीं मिलता उस माई दे घरों उस दिन भी दुध मिल जाता उसे फजल आया ना सारहीन फरमाते ने यह हदीस पढ़ के इंज लगता है जिवें उस दिहाड़े कमली वाले उस बकरी का कनैक्शन हौज़े कौसर नाल जोड़ दिया क्योंकि इन्ना तैना कल कौसर कौसर दा वारिस है ना अच्छा जी नबी पाक ने आप दुध पीता ताजदारे सदाकत नु पिलाया माई नु पिलाया बर्तन भरे ते मदीने वाले टुर पे ते माई ना शाम तक मेरे नबी दी राह वेख दी रह गई मैं की रंग पेश करा कद सरू जे वेख लवे ते दिल विच प्या शर्मावे सुभान अल्लाह कद सरू सरू दा बूटा वेखे ना कितना लंबा होंदा है अरे बेला लोग कहते कद सरू जे वेख लवे ते दिल विच प्या शर्मावे चाल के जिधरू टुरदा जावे चाननी करदा जावे
सरकार ते टुर गए मगर माई रावण वेखदी रह गई। शाम नु माई दा खामद आया, इस माई दा नाम उम्मे माबद रदी अल्लाह तआला अन्हा। इना दे खामद जदों अबू माबद शाम नु आए ना बकरियां चार के, उनु कुली चा जी जा नूर नजरी आया ते बीवी नु पुछदा कोई आया से? सुभान अल्लाह। बीवी कहन लगी हां, गैबुल गैब दे देसू आया, एक कालियां दुल्फां वाला। दो घड़ियां मेरे मन में रह के कर गया नूर उजाला। खामत बीवी के करीब होके पुछदा एडा सोहना किवें दा सी? कह लगी आप वेख ला, सुबह दा टुर गया अजे तक कुली चो चानण नहीं पिया मुकदा। शहर करीब होके कहिंदा कुछ दस ना किवें दा सी? हुण माई जिहड़ा जुमला बोलिया, कहिंदे रात नूं सुतियां भी याद आया तड़प जाया करोगे। खामत पुछदा सोहना किवें दा सी? ते माई कहिण लगी ओहदे वर्गा कोई होवे ते दसां किवें दा। उते बस आप ही अपने वर्गा है, उते वर्गा ते कोई नहीं, ना कोई मिसल ना ढोलन दी। चुप कर मेहर अली इत्थे जा नहीं बोलन दी। काश तुसी सुभान अल्लाह कहंदे ते मैं सुनाई दे। हजरत मौलाना गुलाम रसूल आलमपुरी रहमतुल्लाह अलैह जदों गए ना इस रंग वल, माई कह लगी जिन्हों मैं वेखे ना ओदे दंद मोतियां दियां हिन लड़ियां, उंज इंज कमां ते फिर भी ठीक है, ओदे दंद चंबे दियां हिन कलियां। जिद्दी रावां विच हूरां रहन खलियां, ते अखां विच कुदरती सुरमे दी तारी। नबी पाक नूं बचपन तो वेख के यहूदियां दे आलिम पुछदे हुंदे सन, ये अखियां सुरख क्यों ने, ये सुते नहीं कि इन्हां दियां अखियां खराब ने? ते अम्मा हलीमा कहना नहीं जी एवें ही रहिंदियां ने। उन्हां आखना फिर नबी ए दो नैन कटोरे ने, सुरमा तगा दाए माजाग दे डोरे ने। आहा ओदी अख मैं की सुनावां, मेरी सारी तकरीर एक पासे ते मेरा आ जुमला एक पासे। एडियां सोहणियां यार दियां अखियां ने, एडियां सोहणियां सोहणियां यार दियां अखियां ने, जिवें भर के सुराइयां रखियां ने। उनकी आंखों की मस्तियां मत पूछ, मैं कदे डूब जाते हैं। जेड़ा वेख लेंदा कहंदा अख अख विच पा के तकिया सू, मेरे दिल दे कर गया सौ टुकड़े। फिर जे ये भी कह दवां फिर भी ठीक है कि ओदे हाथ च कोई तलवार भी नहीं, पर खाली जांदा वार नहीं। ओदी अख देखिया कहने
गिरामी कदर हजरात माजा गल बसर व मा तगा वाली अख माई कह लगी अखा बेच कुदरती सुरमे दी अपने शोहर नूं कहण लगी अज साडे घर मुबारक आया सी। कौन आया सी? या अल्लाह जिहड़ा उच्चा बोले ओहदे घर भी आ जावे। कौन आया सी? मुबारक आया सी। फजल शोहर कहन लगा अज तो बाद मैं बकरियां चरन दूर कोई नहीं जाना, कदे मुबारक आवे ना तो फिर मैनू भेजी पैगाम कि मैं मुबारक वेखण आवां। रोज शाम नूं जदों आउणा बकरियां चार के ते बीवी नूं पुछणा मुबारक आया सी, माई कहना नहीं आया, ते माई खाना रखना ते कहना खाना फिर खावांगे, पहले मुबारक दी को गल सुना। माई रोज ओही सुना देनी, ओहदे कोल है ही इको गल, ओह रोज ओही सुना देनी, रोज ओही सुन लैंदे। क्या हालत है सोने दी गल्लां दा, ओह रोज भी सुनिए इंज लगदा जिवें पहली बार ही सुनियां ने। ओहदियां गल्लां ही एडियां मिठियां। नौजवानों वेला गुजरता जा रहा, एक दिन उम्मे महमद फरमा दिया मैं अपने पिंड की दुकान तो सौदा लैन गई, सौदा ना मिले। फरमा दिया बच्चे ने उंगली ना लगाई आते मैं टुटी टुटी तो मदीने की मंडी आ गई। बच्चा मां की उंगली हिला के कह लगा अम्मा ओ वे कौन पिया जाता है? हजरत अबू बकर सिद्दीक पे गुजरते सन। माई कह लगी ये कौन है? बच्चा कह लगा अम्मा ये उस दिन मुबारक ना लाया से। माई दौड़ के आगे कह लगी वे मुबारक किथे सारा जग मुहम्मद कहता है। ओ बन के फजल आया जिधरों लंघता जाता फजल कर दे। अल्लाह ने अपने महबूब नूं फजल बना के भेजा ते